आज हम सीखेंगे हाउ टू मेक मार्बल चॉकलेट मफ़िन। इट्स मेक वेरी सिंपल। सबसे पहले लेना है आपको अंडा, देन आपको लेना है शुगर, फिर आपको दोनों को बीट करना है। बीट कर तब तक करी जब तक ये फ्लफी ना हो जाए। देन आपको रेडी करना है ड्राई इंग्रेडिएंट्स लाइक बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा एंड फ्लावर। फिर आपको ऐड कर देना है मिक्सचर में। देन आपको सम ऐड करना है सम कर्ड एंड ऐड करना है सम ऑयल। आफ्टर दैट योर मिक्सर इज़ रेडी। उसके बाद आपको जिस हिसाब से बेक करना है, जिस मोल्ड में डाल के बेक करना है उसमें डालिए एंड उसमें डालिए गनाश जैसे मैं डाल रहा हूँ। देन आपको करना है इसको बेकिंग। बेकिंग करने के बाद आपका मफिन बन के रेडी है। आप मेहमान बुलाइए। और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए मेरे को फॉलो करना ना भूलिए।